नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। आई होप कि आप लोग बहुत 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 अच्छे होंगे। तो मैं आज आप लोगों के साथ कोई रेसिपी शेयर करने नहीं जा रही हूँ, बल्कि मैं शेयर करने जा रही हूँ एकदम नानी और दादी माँ के समय का, जो मुझे मेरी मम्मी ने बताया था और मैंने अपने बच्चों पे आजमाया है। जब बच्चों को बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम होता है, या फिर ऐसे विंटर के सीज़न में, या जब बारिश का सीज़न होता है, या जब वेदर चेंज जो होता है, तो ये सब सीज़न में बच्चों की बीमार होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। सर्दी जुकाम बहुत ही जल्दी हो जाता है। तो पहले के ज़माने में आपको याद होगा, गाय के गोबर का जो गोईठा होता है, उसके ऊपर हम अजवाइन का धुआं करते थे और उसका सेक करते थे बच्चों को, और उससे काफ़ी उन्हें रिलीफ मिलता था और कफ भी उनका लूज़ होता था, ढीला हो जाता था। तो जो बहुत ज़्यादा बच्चों को कफ जाम हो जाता है, उसके लिए आप इस अजवाइन के धुएं को घर पे करिए। बेडरूम में बच्चे जब सोते हैं तो आप थोड़ा सा कभी रात को और दोपहर में इसे करके देखिए, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है। इजी वे में मैं इसे करती हूँ, हमेशा मैंने अपने बच्चों के लिए इसे किया है। आज मैं इसे आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो अगर वीडियो अच्छा लगता हो फ्रेंड्स, तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर से दीजिएगा और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में जरूर। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो ये जो रेड कलर से लिखा है लाल बटन को, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियो का सारा नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलता रहेगा। तवे पे भी इवन आप इस सेक को कर सकते हो। तो अभी हम इसे गर्म होने देते हैं। गर्म हो जाने के बाद हम उसमें बस ये एक सेर अजवाइन डाल देना है। और अभी फ्लेम जो हमारा गैस का है वो बिल्कुल स्लो पे है, और आप देख रहे हैं कि अजवाइन कैसे गर्म हो रहा है। तो अभी हमें इसे बिल्कुल भी हिलाना नहीं है, थोड़ी देर हम इसे ऐसे ही एज इट इज़ गर्म होने देंगे। ये देखिए, इसमें से हल्का हल्का सा धुआं आ रहा है। चलिए, अभी इसे हिलाना नहीं है, और मैं आपको बताती हूँ कि कैसे करना है। रूम में इसका धुआं बहुत अच्छी, इसकी खुशबू होती है, बहुत ही बढ़िया। जहाँ बच्चे सो रहे हो वहाँ पे ले जाके आपको धीरे धीरे इसे इस तरह से हिलाइए। देखिए, बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होता फ्रेंड्स। अजवाइन को कपड़े में डाल के और उसकी पोटली बना करके भी बच्चों को छाती में, पीठ में, गले में और पैर के तलवे में इसका सेक दे सकते हो। बहुत ही अच्छा असरकारक होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो फ्रेंड्स, वापस मैंने इसे गैस के ऊपर रखा है। गैस को और फ्लेम को मैंने बिल्कुल स्लो पे कर दिया है, और फिर से एक बार इसे हम गरम होने देंगे। और वापस इसमें से जब थोड़ा आवाज़ आने लगेगा, ये देखिए आवाज़ आने लगा है, ये चटकने लगा है। तो थोड़ा सा इसे हम, जब हमें लगेगा कि ये हीट हो चुका है बहुत अच्छे से, बस सेम मेथड से हमें इसे अभी हमें धीरे से उठा लेना है और हिलाना नहीं है। इस तरह से हमें धुआं करना है। और बच्चों से लेकर के बुजुर्ग तक को, बड़ों को, हम सब के लिए ये काफ़ी अच्छा है। आप इसे पोटली में डाल करके, और जब आपको लगे कि बहुत ज़्यादा गर्म पोटली नहीं होना चाहिए, इस बात का बहुत ख्याल रखिएगा फ्रेंड्स, तो उसका भी आप सेक हल्के हल्के मसाज की तरह बच्चों को दे सकते हो। हल्का गर्म होना चाहिए पोटली, बहुत ही हल्का, क्योंकि बच्चों की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है। धुआं हमारे घर से मच्छर को भी हटाता है, इसके धुएं से मच्छर भी चले जाते हैं, और आप इसे ज़रूर से आजमा कर देखिएगा। तो आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो। तो मिलती हूँ फिर से किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।